हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल आयुष टॉक। अब इस मैच में मैं आपको बताऊंगा कि हम सर्वे सफ़र के ज़्यादा से ज़्यादा लेवल कैसे पार कर सकते हैं। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मेन चीज़ हमको कॉइन्स लेना चाहिए। जैसे हम गाइस कॉइन लेते हैं तो उससे हमारे नए नए प्लेयर्स खुलते हैं। तो पहले तो गाइस हम ऐसे सोच लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा गाइस हमको कोशिश करनी चाहिए कि हम ट्रेन में रहें। और ये टी लेना बहुत ज़रूरी होता है गाइस। और देखिए जैसे गाइस इतने सारे कॉइन्स हैं तो हमको कॉइन्स भी लेने हैं और ट्रेन से बच बच के चलना है। जितने ज़्यादा हम गाइस कॉइन्स लेंगे उतनी ज़्यादा वो होगा, उतने ज़्यादा हमको नए प्लेयर्स खुलेंगे। जैसे कि गाइस देख सकते हैं मैंने भी अभी अभी स्टार्ट करा है तो मेरा सिर्फ सर्वे सफ़र खुला है जो इस गेम का नाम है। तो गाइस जैसा मैं पैसे करूँगा तो बहुत सारी चीज़ें खुल सकती है। तो गाइस जैसे अभी कि मैं मर गया हूँ तो हम जैसे की भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने स्टार्ट करा तो मेरे पास की नहीं थी गाइस। तो थैंक यू, मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।